दुनिया का सबसे खतरनाक, शांत और जानलेवा प्लेन है ये B-2 स्पिरिट बॉम्बर। इस पर ही अमेरिका उछलता है। एक B-2 बनाने में 2.1 बिलियन USD लगे हैं, यानी कि बुर्ज खलीफा से भी ज्यादा। आज तक सिर्फ 21 B-2 बनाए गए हैं और सारे US के पास ही हैं। B-2 हवा में ऐसे उड़ता है जैसे मौत छिपकर घूम रही हो। इसके इंजन्स अंदर छुपे होते हैं और स्पेशल डक्ट साउंड एब्जॉर्ब करते हैं, इसीलिए ये बिल्कुल आवाज नहीं करता। ये प्लेन पूरी दुनिया खत्म करने की सलाहियत रखता है, क्योंकि ये एक साथ 18,000 किलो यानी कि 16 न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिरा सकता है। B-2 का डिजाइन इतना सटीक और सरफेस इतना चिकना है कि रडार सिग्नल्स इससे बाउंस हो जाते हैं, इसीलिए ये रडार को चकमा देकर अपने आप को छुपा लेता है। इसकी बॉडी पे ऐसी कोटिंग है कि हीट सेंसर्स भी कंफ्यूज हो जाते हैं, यानी ये रडार, इंफ्रारेड, विजुअल्स तीनों से गायब, बस चारों तरफ तबाही।